हर्निया है क्या और ये क्यों बनता है? हर्निया एक डिफेक्ट है, एक सुराख है, एक खिड़की है, एक वीकनेस है आपकी पेट की दीवार। अब इसकी वजूहात क्या हैं और ये क्यों बनता है? इसकी वजूहात ये हैं कि ऐसी चीज़ जिसमें पेट के मसल्स पे खिंचाव पड़े, या उसमें कोई पैदाइशी डिफेक्ट हो, या उसमें वीकनेस हो। मसलन किन लोगों में? जिन लोगों को खांसी बहुत आती है, जिन लोगों को कब्जी रहती है, जो बहुत सेहतमंद और मोटापे का शिकार हों उनमें, और प्रेग्नेंट फीमेल्स में हर्निया ज़्यादा हो।